अगर आपने कभी नोटिस किया है तो कुत्ते कभी कभी खाली जगह देख के भी भौंकने लग जाते हैं। कभी कभी वो गाड़ी के पीछे भी भागते हैं और उनके बेमतलब का रोना बुरा भी माना जाता है। और असलियत में कुत्ते वो आवाजें भी सुन सकते हैं जो इंसान कभी नहीं सुन सकते। वो ऐसे ऐसे कलर्स और लाइट देख सकते हैं जो इंसान की आंखें नहीं देख सकती। दरअसल कुत्ते तब रोते हैं जब उन्हें ज्यादा बेचैनी या किसी चीज से डर लग रहा हो, और वो गाड़ियों का पीछा इसलिए करते हैं क्योंकि वो तेज चलती हुई गाड़ियों को सही से देख नहीं सकते। दरअसल आपकी गाड़ी पर किसी जानवर ने यूरिन किया हो तो उनकी स्मेल की वजह से उन्हें लगता है कि वो जानवर अभी भी वहीं पर ही है जिसे वो उन्हें पीछा करके भगाना चाहते हैं।